वो तो क्या एक पेज में आंसर एडजस्ट नहीं हो पा रहा था? मतलब मैम एक पहले एक और आंसर लिखा था, इसके बाद दूसरा आंसर लिखा था, तो हल्का सा ऊपर एक और लाइन लग गया था और मैथ्स में थोड़ा सा लंबा हो गया था एक पेज से. मैथ्स यू हैव टू कीप इन माइंड, मैथ्स यू हैव टू राइट इन सच अ वे दैट यू एडजस्ट इट इन द लिमिटेड स्पेस. मैथ्स में तो तीन पेज दिया था. तो शिवम कैसे कह रहा है कि मैम नहीं सिलेक्ट हो रहा था. मैम हो रहा था. रौनक से पूछो कैसे किया वो. एक नीचे टिप ले सकते हो जिसका अच्छे से एकदम स्मूथली हो गया उससे पूछो कैसे हुआ. अगले बार शिवम यू टॉक्ड अबाउट योर प्रॉब्लम टू योर क्लास टीचर. See, whatever problem you are facing, you very clearly you tell it to your class teacher or the technical staff so that all these problems can be solved. Because this is experimental. So you have to communicate your problem so that we can rectify it. We can improve that whatever Snap homework platform. Okay. तो टुडे वी विल डिस्कस एनालिटिकल पैराग्राफ बिकॉज दिस इज अ न्यू थिंग इन राइटिंग. सो आई एम अगेन डिस्कसिंग इट. एज यू नो व्हाट इज एनालिटिकल पैराग्राफ. एनालिटिकल पैराग्राफ मींस यू हैव टू ऑब्जर्व ग्राफ और पाई चार्ट एंड डिस्क्राइब व्हाट एवर यू सी इन दैट. Analytical paragraph means interpreting the data from a bar graph, pie chart, or line graph, table form. So it means interpreting whatever you see in the graph. So analytical paragraph can be divided in three parts. Teen paragraph mein tumko apna ye. So, analytical paragraph is a form of descriptive writing which is written on the basis of given chart, graph, data, outline, clues, table. So, you have to remember some facts. Ek to word limit aap kitna rakhenge? 100 to 200 words. What is the word limit? 100 to 200. Don't write lengthy word things. So the paragraph must use clear and crisp language along with providing complete details of the chart given in the question. There will be an internal choice. Internal choice means what? What do you mean by internal choice? इंटरनल चॉइस मीन्स दो ग्राफ मिलेगा उसमें से कोई एक लिखना होगा. यू नीड टू अटेम्प्ट वन क्वेश्चन आउट ऑफ द टू क्वेश्चंस ऑफ एनालिटिकल पैराग्राफ. कैन यू हियर मी ऑल ऑफ यू. हेलो. यस मैम. ओके. तो आपको चॉइस मिलेगा दो ग्राफ या कुछ मिलेगा उसमें से चूज करना होगा. यू नीड टू अटेम्प्ट वन क्वेश्चन और क्वेश्चन का 5 मार्क्स ही रहेगा. So features, क्या क्या features हैं? It describes the given chart, table, data, graph, cues. It should be brief and comprehensive. छोटा रहना चाहिए, brief रहना चाहिए, 100 words में. It should state facts that are provided in the chart. अपने मन से कुछ नहीं लिखना, जो हमको chart में दिख रहा है. क्या बढ़ रहा है, क्या घट रहा है, क्या constant है, वही लिखना है. So use simple. Class करें. ज़्यादा थोड़े में फिर आएंगे. Mute yourself, all of you. It is necessary to make use of simple and accurate language. So and use the same tense. ये ध्यान में रखना कि tense जो है वो एक ही होना चाहिए. Use the same tense throughout the analytical paragraph. No personal observation. अपने मन से कुछ नहीं लिखना है. मान लो कि टीनेजर्स के बारे में पैराग्राफ है तो अपने मन से तुमको टीनेजर्स के बारे में कुछ नहीं लिखना है. जो तुमको उस ग्राफ में दिख रहा है. नो पर्सनल ऑब्जर्वेशन. ओके. इट वुड बी प्रेफरेबल टू यूज द पैसिव फॉर्म ऑफ द वर्ब.
पैसिव फॉर्म इज एम आर प्लस वी थ्री. पैसिव फॉर्म वर्ब में क्या होता है? इज एम आर प्लस वी थ्री. सो कमिंग टू द फॉर्मेट, सो हाउ मेनी, इन हाउ मेनी पैराग्राफ्स यू विल राइट? Three paragraphs. Analytical paragraph shall be divided into three parts. First part is introduction, second is body, and third is conclusion. So introduction में एक या दो line ही लिखना. तो पहला जो तुम्हारा paragraph होगा उसमें दो line बहुत है. Explain in one or two lines the subject and what do you have to do in the introduction. You just have to introduce the subject, what you are writing about. So the jaise ki the following bar graph describes the trend how teenagers use their leisure time. So one sentence or two sentence is enough. Then body mein kya rahega? Explain in detail what the graph is about. Use relevant figures, explain trends, make comparisons and contrast, divide into sub paragraphs if required. Body को आप divide कर सकते हैं लेकिन जरूरी नहीं है एक ही paragraph body को रखना. If required, जरूरी नहीं है. 120 words है तो तीन paragraph बहुत है इसको. So and in the conclusion, conclude the paragraph giving the overall view. Overall view summary जो है वो देना है कि क्या trend था, क्या बढ़ा, क्या घटा, overall summary. So introduction is the first paragraph that should describe in brief what the graph is about. It should be like an opening paragraph that introduces the reader, to context of the chart given. When writing the introductory paragraph, you need not go into details. Introductory paragraph में बस अपने subject को introduce करना है कि graph general है किस चीज के बारे में. What is clearly evident? It is best one or two lines. जैसे मैंने बताया, ये ध्यान रखना introduction को लंबा नहीं लिखना है. एक या दो line बहुत है. One or two lines. Just what the question is. And one thing is that the introduction you will get from the question itself. Jo question mein likha hoga usi ke word ko thoda sa badal ke apne introduction mein likh lena. Is it clear to all of you? Whatever is the question, just change a few words in the question and write the introduction. Question mein hi diya rahega ki the following bar graph is about the sale of electronic goods from the year this to this. So usi mein thoda sa word ek do change karke body the part of the should contain details. The body mein kya hoga? Sara details. Kya badha, kya ghata, kya constant hai, kya trend hai. It's important to choose the significant details. पहले ही mark कर लें. जैसे ही graph मिले तो सबसे ज्यादा जो peak होगा उसको mark कर लेना. सबसे ज्यादा जहाँ graph line end हो रहा है, सबसे ज्यादा कम क्या चीज है, सबसे ज्यादा क्या चीज है, क्या constant है, ये सब को अपना pencil से mark कर लेना. So organizing information. You should look into for the large differences that are very important, which is the smallest, largest in the data given. Graph rahega to sabse bada ko sabse chota ko mark karke rakh lena. Any aspects that are similar. Sometimes some of the things are similar. Then comparing information. Agar kabhi kabhi do different parties hota hai. Men and women, तो कभी कभी comparison भी करना होता है. If there is any contrast or comparison, you must present it effectively. If the chart is about a particular time period or highlights trends of several years, mention each year in a concise manner. हर year का क्या data है ये एकदम brief में. Concise means brief.
okay? Can you hear me, all of you? Hello? Yes, yes ma'am. So this is a new thing for you. मैं example भी दिखा दूंगी. ये example से बहुत ज्यादा clear हो जाएगा, तो example में भी मैं बता दूंगी. तो connecting sentences. So if different information or ideas are there, you should use connectors. Okay? I will send all this in the class group. ये देखो कैसे तुम अपने analytical paragraph को start कर सकते हो. For an introduction, the chart given above describes, इस तरह start कर सकते हो. The table suggests, the line graph shows, the data given provides information about, the pie chart illustrates. ये सब जो है लिखा हुआ है कि इंट्रोडक्शन में हम कैसे शुरुआत कर सकते हैं. जैसे लेटर टू एडिटर है तो उसमें लिखते हैं ना, थ्रू द कॉलम्स ऑफ योर एस्टीम डेली. तो उसके लिए दिमाग नहीं लगाना है, तो ये सब चार पांच चीज याद करके रख लेना कि इंट्रोडक्शन कैसे करना है. उस पर ज्यादा माइंड नहीं यूज करें, बस उसको यू कैन जस्ट कीप इन मेमोरी ऑल दीज थिंग. आई विल सेंड इट इन द क्लास ग्रुप एंड द स्नैप होमवर्क. All this, so you can go through it. You can memorize. कि तीन चार example दिखा देते हैं. ये थोड़ा complicated. नहीं screen share नहीं. क्या? Screen share नहीं है मैम. क्या? Screen share नहीं है मैम. Screen नहीं दिख रहा है. No मैम. अच्छा एक मिनट देखते हैं. हमको तो दिख रहा है. कैन यू सी द ग्राफ? हेलो मैम. नो मैम. Can you see? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. तो ये एक example हम लोग दे. So this one, the graph given shows. Example will make it more clear to you. ये देखो graph है, millions of dirhams. ये दुबई का currency है, ठीक है ना? ऐसे हमारा rupees होता है. तो ये द ग्राफ गिवन शोज एस्टिमेटेड सेल्स ऑफ गोल्ड इन दुबई इन 2002 जो साल था, उसके 12 महीने में गोल्ड का सेल कब बढ़ा कब घटा. हाँ, यहाँ साल एक ही है, तो ग्राफ में जो अप और डाउन है वो हर महीने का अलग अलग दिख रहा है. ऑल ऑफ यू कैन सी द ग्राफ? Yes, ma'am. Okay, so yes, you see the graph. The graph given shows estimated sales of gold in Dubai in 2002. Write an analytical paragraph describing the line graph in around 150 words. दिया हुआ है, लेकिन 120 words भी enough होता है, ठीक है ना? So the line graph, so you can see the graph. यहाँ जो है, जैसे मैंने बोला था कि हाईएस्ट मार्क कर लेना, कि हाईएस्ट हमारा कब गया है, मार्च में. मार्च के महीना में उंगली अगर हम डाल के देखें, ये देखो ऊपर जो है वो करेंसी है कि कितना दिरहम्स, और नीचे जो है मंथ दिया हुआ है, तो किस मंथ में बढ़ा किस मंथ में घटा. तो अगर हम जनवरी से स्टार्ट हुआ है 200 है, और वो मार्च में पहुंच के कहाँ चला गया है, 350 चला गया है मार्च में, सबसे ज्यादा है, तो वो हाईएस्ट को मार्क कर लेंगे हम. हाँ, फिर मार्च में बढ़ा, उसके बाद से घटना स्टार्ट हो गया,
in the March it reached its peak 350, but after that what we can see, we can see the decline in the sales. In April it is something less than April 250 aa gaya, 250 ke line ke paas hai, but then again it is continuously declining. April se July agar hum dekhen to lagatar ghat raha hai. Graph ko observe karna, April se July tak lagatar ghat raha, uske baad April se June July, ha July tak ghat raha, fir July mein fir sales badhna shuru hua, fir wo August mein badha aur August se September mein fir wo ghata. To graph ko pehle 5 minute observe kar lena hai, theek hai. फिर देखो कैसे सैंपल आंसर लिखा हुआ है. द लाइन ग्राफ डिपिक्ट्स द एस्टिमेटेड सेल्स ऑफ गोल्ड इन दुबई फॉर अ पीरियड ऑफ 12 मंथ्स इन 2002 इन मिलियंस ऑफ दिरहम्स. सो यू कैन सी इंट्रोडक्शन इज जस्ट इन वन सेंटेंस, सो यू डोंट हैव टू बॉदर अबाउट द इंट्रोडक्शन. बस क्वेश्चन में जो है इसी में से देखो, हाँ आधा चीज तो तुमको क्वेश्चन में ही मिल गया. द लाइन ग्राफ शोज के बदले डेमोन्स्ट्रेट्स लिख देना, इलस्ट्रेट्स लिख देना, थोड़ा वर्ड बदल देना. द ग्राफ शोज के बदले इलस्ट्रेट्स, डेमोन्स्ट्रेट्स, तो थोड़ा सा एक दो वर्ड बदल के उसको इंट्रोडक्शन. यू डोंट हैव टू वरी मच, जस्ट इन वन सेंटेंस एंड हाफ द थिंग यू विल गेट फ्रॉम द क्वेश्चन इटसेल्फ. देन next, in January 2002 the sales stood at 200 million dirhams. So you have to begin from January. January mein sales kitna tha? 200 dirhams. In January 2 the sales stood at 200 million dirhams. It steadily increased. January se agar hum dekhen to wo badhna shuru hua. जनवरी से बढ़ना शुरू हुआ है, थोड़ा सा आगे गया है, फिर फरवरी से बहुत ज्यादा बढ़ गया अचानक से. जनवरी, इफ यू सी द लाइन ग्राफ फ्रॉम जनवरी टू फरवरी, इट इज जस्ट नॉट सो मच, लिटिल बिट. सो इन जनवरी 2002 द सेल्स स्टूड एट 200 मिलियन डिरहम्स. इट स्टेडिली इंक्रीज थ्रू द नेक्स्ट मंथ and peaked. Peak matlab sabse jyada, and peaked to 350 million dirhams in the third month of the year. Here instead of March it is mentioned third month of the year. If we see in March the sales is at its peak. Pure graph mein agar dekhe to sabse jyada sales March mein hi hua. To dirhams in the third month of the year instead of March. Third month of the year is used, you can do that also. However, the gold sales started to plummet. Plummet means decrease, decline. Plummet is a new word for you. What does it mean? Decrease or decline. So you can use started to decrease, you can use started to decline. Is it clear? Started to decline. Yes, over the next 3 months. अगर हम देखें तो अगला 3 मंथ, अगर मार्च में वो पीक गया और मार्च से लगातार वो घट ही रहा है. मार्च से अगर हम देखें तो हमारा ग्राफ नीचे की तरफ आ रहा है. जुलाई तक वो घट रहा है, जुलाई से फिर बढ़ना स्टार्ट हुआ है. सो व्हाट विल यू, हाउ विल यू राइट इट? हाउएवर द गोल्स से gold sales started to plummet over the next 3 months. Why next 3 months? Because if we see from March, April, May, June, July, for the next 3 months. So April tak to bahut zyada ghat gaya, lekin uske baad bhi thoda thoda wo ghat hi raha hai. March se April bahut zyada ghat gaya, hai na? अब मार्च से अप्रैल कितना घट गया? 350 से 250 आ गया, तो बहुत ज्यादा घट गया. सो एंड द नेक्स्ट 3 मंथ्स आल्सो इट केप्ट ऑन डिक्लाइनिंग अ लिटिल बिट. ओके, सो
So, however, the gold sales started to plummet over the next 3 months and hit 110 million in the month of July. What is the data in the month of July? 100 से थोड़ा सा आगे पर डॉट है. अगर उसको ये करे तो 110 एक अनुमान है. मार्क तो नहीं है लेकिन 100 से थोड़ा सा ऊपर है तो 110 होगा. And hit the 110 million dirhams in the month of July. For the month, in the month of July, unexpectedly the sales doubled in August. Now you can see from July to August line हमारा कहाँ ऊपर जा रहा है. From July to August, again the sales started increasing in the month of July. And reached almost, अगर 200 से थोड़ा ऊपर है तो 210 हम कर सकते हैं. अगर चाहो तो डेटा भी मेंशन कर सकते हो. In July it reached about 210 dirhams. About करके exactly तो marking नहीं है 210-20 का, लेकिन थोड़ा सा 200 से ऊपर है तो हम उसको mention कर सकते हैं. यहाँ mention नहीं है but you can mention if you like. Okay, so again, if we see that from July to August, the sales has increased. But again, in the month of August, the sales of gold again starts declining. And it reached to the same level as in the month of July. Agar hum July aur September ka dekhe to ek hi ho gaya. जुलाई अगस्त में बढ़ा लेकिन वो सितंबर में फिर जुलाई के बराबर आ गया, तो वो भी मेंशन हो गया. बिफोर कमिंग डाउन टू द सेम लेवल एज इन जुलाई फॉर द मंथ ऑफ सितंबर फॉर द नेक्स्ट टू मंथ्स ऑफ द ईयर. इफ यू सी फ्रॉम सितंबर टू अक्टूबर एंड नवंबर इट्स स्लाइटली इंक्रीजिंग. सितंबर से अक्टूबर में तो काफी बढ़ा है. For the next 2 months of the year, the gold sales leveled off to 180. लगभग 200 से थोड़ा नीचे है तो 180 है million and then slightly increased in December. November से December देखे तो थोड़ा सा फिर बढ़ रहा है. Line जो है थोड़ा ऊपर के तरफ जा रहा. So is it clear how you have to write it? Yes, ma'am. Overall, ये फिर overall the estimated gold sales fluctuated in 2002. तो अगर हम देखें तो overall में क्या हमको general क्या हुआ? तो fluctuation है. कोई एक ये नहीं है कि लगातार बढ़ रहा है या लगातार घट रहा है. Fluctuation है, ऊपर नीचे जा रहा है sales. तो उसके लिए हम ये जो है conclusion है. Overall, the estimated gold sales fluctuated in 2002. देखो conclusion में क्या-क्या लिखना है. किस महीना में highest था? The sales were highest in the month of March. Conclusion में highest lowest को देना है. क्या हमारा general trend था? ये details में सारा देंगे, लेकिन conclusion में highest lowest और जनरल ट्रेंड. हाईएस्ट इन द मंथ ऑफ मार्च एंड लोएस्ट इन द मंथ्स ऑफ सितंबर एंड जुलाई. अगर हम देखें लोएस्ट तो हमारा ये पॉइंट है. लोएस्ट जो है ये है ना, लोएस्ट ये है 100 से थोड़ा ऊपर 110. और ये किस किस मंथ में है? जुलाई और सितंबर. और हाईएस्ट हमारा है ये 350 जो है मार्च में. तो ये कंक्लूजन में हाईएस्ट लोएस्ट देना है. फिर ओवरऑल द फ्लक्चुएटेड इन 2002. जनरल ट्रेंड क्या था कि पूरा साल फ्लक्चुएटेड रहा, ऊपर नीचे जाता रहा. हाईएस्ट था मंथ ऑफ मार्च में, लोएस्ट था सितंबर और जुलाई. दो महीना में डॉट वो दिखा रहा है. द सेल्स एट द एंड ऑफ द ईयर वर ऑलमोस्ट एज दे वर इन द बिगिनिंग ऑफ द ईयर. शुरुआत में जितना था 200 था, तो एंड में साल के अंत में भी लगभग 200 से थोड़ा ही नीचे दिखा रहा है. तो ऑलमोस्ट, इसीलिए वर्ड यूज किया हुआ है, वर ऑलमोस्ट.
because it is not touching the line. If it was touching the line, you could have used the word same. But almost, why? Because it is not touching the line. As the here we conclude the topic. So इसमें बार ग्राफ ये टेबल डाटा एक है टेबुलर डाटा दे सो हियर यू हैव अनदर चार्ट ये देखो रेड से क्या दिखा रहा है रेड से पहले चार्ट को स्टडी कर लो रेड वाले मेल्स हैं और ब्लू वाले फीमेल्स हैं और दिखा क्या रहा है हाउसहोल्ड टास्क बाय जेंडर इन ग्रेट ब्रिटेन घर के काम में जो है मेन ने कितना किया और वुमेन ने कितना किया घर के काम काज द चार्ट शोज द डिविजन ऑफ हाउसहोल्ड टास्क बाय जेंडर जेंडर means both male and female in Great Britain. हाँ तो पहले चार्ट को पूरे अच्छे से स्टडी कर लो कि मेल है रेड और फीमेल्स है ब्लू फिर ये है मिनट्स पर पर्सन पर डे ये जो वर्टिकल है उसमें क्या दिखा रहा है मिनट्स पर पर्सन पर डे और हॉरिजॉन्टल में क्या दिखा रहा है हॉरिजॉन्टल में क्या क्या काम जो है किया गया कुकिंग फिर क्लीनिंग गार्डनिंग केयर ऑफ ओन चिल्ड्रेन मेंटेनेंस ई जॉब्स देन क्लोथ्स वॉशिंग आयरनिंग सीविंग कौन से काम कितने परसेंटेज मेन ने किया और कितना वुमेन ने किया सो सी द आंसर हाउ इज इट रिटन इसमें थोड़ा इंट्रोडक्शन दो सेंटेंस में है लेकिन जरूरी नहीं है कि दो में लिखे एक में भी इंट्रोड्यूस कर सकते हैं द चार्ट शोज द नंबर ऑफ मिनट्स पर डे स्पेंड बाय ब्रिटिश मेन एंड वुमेन इन डूइंग हाउसहोल्ड टास्क सो इन इंट्रोडक्शन यू डोंट हैव टू write much just what the chart shows the number of minutes per day spent by British men and women in doing household tasks on an average the women spend 4 hours doing household tasks whereas men spend less than 2 hours average agar dekhen to ladies ne zyada ghanta spend kiya whereas the spend men spend less than 2.5 hours ये तो फिर सबसे ट्रेंड देखते हैं कुकिंग में जो है मेन ने कुकिंग में फीमेल्स ने सबसे ज्यादा टाइम दिया सबसे ज्यादा जो ब्लू ग्राफ है वो कुकिंग का है और ब्लू ग्राफ है ब्लू लाइन है फीमेल्स को इंडिकेट करने के लिए तो अगर जनरल ट्रेंड देखें तो तीन में फीमेल्स ने ज्यादा टाइम दिया है और कुछ कुछ में मेल्स ने भी ज्यादा टाइम दिया है एक में सिर्फ मेल ने ज्यादा टाइम दिया है कौन सा गार्डनिंग एंड पेट केयर इसमें जो है मेन का ज्यादा कंट्रीब्यूशन है बाकी सब में नहीं दो में मेंटेनेंस ई और जॉब्स If you see in two things, men have spent more time than women. You have to observe all these things. So the tasks on which women spend more time than men include cooking, cleaning, house taking, care of children and laundry. ज्यादातर में women females का ही ज्यादा है सब में अगर देखें तो पहला में ब्लू ग्राफ ज्यादा है दूसरे में भी ब्लू का लाइन ज्यादा है फिर तीसरा छोड़ के फिर चौथा में वुमेन का ज्यादा है फिर पांचवा में तो चार में तो वुमेन का ज्यादा है वो मेंशन कर दे रहा है टास्क ऑन विच द वुमेन स्पेंड मोर टाइम देन मेन इंक्लूडिंग कुकिंग क्लीनिंग हाउस टेकिंग केयर ऑफ द चिल्ड्रेन एंड लॉन्ड्री इन डूइंग ऑल दीज टास्क वुमेन स्पेंड approximately 200 minutes minutes is given so if you see women spend approximately 200 minutes
minutes per second per person per day. Minutes, which is almost three times the time spent by men in three in these tasks. मतलब तीन गुना ज्यादा time spent करती है ladies. Which is almost three times. On the other hand, men spend twice the time than women in doing tasks like gardening and maintenance. दो चीज में वुमेन मेन ज्यादा समय देते हैं, वो है गार्डनिंग और मेंटेनेंस ऑफ ऑड जॉब्स इन द हाउस. मेंटेनेंस ऑफ ऑड जॉब्स इन द हाउस मेन स्पेंड द हाईएस्ट टाइम ऑलमोस्ट 50 मिनट्स. सबसे ज्यादा 50 मिनट्स किस पे स्पेंड किए हैं? 50 मिनट्स सबसे ज्यादा गार्डनिंग में स्पेंड करते हैं मेन. अगर ये देखें, अगर मेन का सबसे हाईएस्ट देखें तो क्या है, ये है मेन का सबसे हाईएस्ट. हाँ, और वुमेन का सबसे हाईएस्ट देखें तो ये है हाईएस्ट. दोनों का नोट डाउन. तो मेन स्पेंड द हाईएस्ट टाइम 50 मिनट्स इन गार्डनिंग व्हाइल वुमेन स्पेंड 30 मिनट्स फॉर दिस टास्क. अगर कंपैरिजन करें तो वुमेन जो है 30 ही मिनट स्पेंड करती है इस टास्क में, गार्डनिंग में. ओके, द टाइम स्पेंड बाय मेन इन वॉशिंग आयरनिंग एंड सीइंग क्लोथ्स इज एज लोएस्ट एज 2 मिनट्स. सबसे कम जो है मेन किस पे स्पेंड करते हैं, सबसे कम बताना है सबसे ज्यादा. तो सबसे कम अगर लाइन देखे तो थोड़ा सा बस रेड किस में है, आयरनिंग और वॉशिंग में. तो लोएस्ट भी बताना है. Is just as low as 2 minutes. Zero से थोड़ा ऊपर है तो 2 मिनट होगा. As opposed to 25 minutes, ladies कितना spend करती है? 20 से थोड़ा ऊपर है ladies का. In short, women spend far more time. अगर general देखे, conclusion में क्या, general क्या है? अगर general conclude करें तो ladies ज्यादा time spend करती हैं, while men prefer. और बस दो चीज में जो है men का प्रेफरेंस था वो ज्यादा टाइम. मेन प्रिफर टू डू गार्डनिंग, पेट केयर एंड मेंटेनिंग ऑड जॉब्स. ओके, सो नाउ एनालिटिकल पैराग्राफ इज क्लियर टू यू. हेलो. यस मैम. यस मैम. एग्जांपल दिखा दिया. आई विल सेंड दीज नोट्स इन द व्हाट्सएप ग्रुप. देखते हैं ये चार्ट वार्ट जा सकता है कि नहीं. अगर चला जाएगा तो पूरा ही भेज देंगे कि तुम लोग फिर एग्जाम के पहले रिवाइज कर सको. Let me see if I can send. If I don't, if I can't send it, I will send you the link. Okay? Yes. And then you can revise it again at the time of examination. So, okay. Our class ends here. Tomorrow I will do some revision, grammar. एक दिन बीच में इस वीक क्विज लेंगे. आप कोई कोई दो तीन बार पार्टिसिपेट करते हो, वो नहीं करना. डू यू थिंक टेकिंग क्विज इज यूजफुल फॉर यू पीपल? यस मैम. ठीक है, थोड़ा चेंज हो जाता है एक मोनोटोनस जो ये है, इसीलिए आज तो ट्यूसडे है. Thursday I will take a quiz and I will inform you on Wednesday what you have to prepare. I'll give only one chapter and grammar in general.